तो स्वागत है जी आपका हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो भाई आज अपना भाई आ रहे हैं कुछ दूसरे गांव तक ट्रैक्टर ले गए भाई। सोनालिका 35 है ट्रैक्टर उनका। तो भाई चलो भाई को लेने चलते हैं, वीडियो में बने रहो। तो भाई आज अपना लेके आ गया ट्रैक्टर, कुछ भाई आ रहे हैं बाहर से अपने वाला लेके। तो भाई सोनालिका 35 है भाइयों का ट्रैक्टर। तो वीडियो में बने रहो, आज भयंकर सीन। तो भाई अपने गांव का गेट, ट्रैक्टर अपना फिट है ही। भाई छंतर वीडियो बना रहा है। ओ उसका भी बोना कटेगा। ठीक है लंड का बड़ा तारीख गाइनस 24 घंटे सने सने बहुत सिटी का कुछ हद है सारी पानी एकदम। नहीं होगा पीछे तक लोग की है सिंपल कैमरे में के ओए सिंपल कैमरे में ला नूकू अरे चल चल, अरे चल न करू घेर में चल न। ओए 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 इनके रुक जा चल क्या बजे ने इनके घेर में चल रहे पर इनके घेर में चल रहे। अरे 5 मिनट तो चलेंगे। Fight happening. चला गया। इस जन्म फिर रिश्ता नहीं तोड़ना।
ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਰੀ ਜੰਦੀ ਏ ना दिन देखे ना रात देखे ना मन देखे ना जान देखे इस जन्म में तेरे रे हमारी क्लास में तो इतनी दादी क्या कोई मेरा ख्वाब ही मेरी मंजिल है तेरे हाथ से मोटरसाइकिल वो आ जाएगी स्ट्राइक बोलते थे क्या ना उसे यहाँ नहीं आ रहा बिल्कुल भी। रवि राजपूत है। स्नैपचैट लो पहले। यह वो बनवा था, वो देखा रोहन का ट्रैक्टर। रोहन 0005। हाँ रवि टिकटच खराब हो जाता। जितना दूर से लिया बैठिए एक बार कर दो ला
गया बाइक का कैसा कट लगा रहा हूँ एक लोग आई थी बाइक का रेट लोग का अरे जरा देखिए अरे भाई दीवार नहीं है वो तो डीजल पी रहा है उसे निमात वो निमात करे कितना बजे ये उसे Your Bluetooth device is